Hello everyone, today I am going to discuss about centrifugal flow compressor. This centrifugal flow compressor is one of the type of compressor. Basically compressors are of two type, one is axial flow compressor, another one is centrifugal flow compressor. So in this aviation video, I am going to tell you everything you need to know about centrifugal flow compressor. Be with me till the end of this video, you guys will have some basic idea about centrifugal flow compressor. So start karte hain. The component involved in this type of compressor are inlet casing with converging dia, then impeller, then diffuser, and last is volute or the collector section. These are the four parts which involves in centrifugal flow compressor. Ab स्टार्ट करते हैं इसका फंक्शन, हाउ इट वर्क्स एक्चुअली. द फ्रेश एयर विल अलाउ टू एंटर थ्रू द इनलेट केसिंग एंड देन स्ट्राइक द आई ऑफ द इंपेलर. सिंस द इंपेलर इज रोटेटिंग एट वेरी हाई स्पीड, ड्यू टू दैट हाई स्पीड द एयर और द फ्रेश एयर विल फ्लो फ्रॉम आई ऑफ द इंपेलर टू द टिप ऑफ द इंपेलर एंड get increment in velocity. So kinetic energy of the air will increase because of the rotation of impeller. After that high velocity air will enter into the diffuser part where the blades are arranged in such a manner that there is an increment in area which causes the kinetic energy of the air to reduce and get converted into high pressure rise. So after that high pressurized air will enter into the volute section or collector section. From there it will supply to the combustion chamber section. So in short, you can see this is the frontal area of सेंट्रीफ्यूगल फ्लो कंप्रेसर. तो आप देख रहे हैं छोटा पार्ट इसका इंपेलर है, जिसमें जो फ्रेश एयर है आपकी पहले आई ऑफ द इंपेलर पर टकराती है और सेंट्रीफ्यूगल एक्शन के वजह से या सेंट्रीफ्यूगल फोर्स की वजह से वो एयर आपकी आई ऑफ द इंपेलर से टिप ऑफ द इंपेलर तक जाती है. आई टू टिप में रोटेशन ऑफ इंपेलर की वजह से जो काइनेटिक एनर्जी है वो बढ़ जाती है. वो हाई काइनेटिक एनर्जी एयर जाती है डिफ्यूजर पार्ट में. डिफ्यूजर में आप देख सकते हैं दो ब्लेड के बीच का एरिया प्रोग्रेसिव है, यानी कि बढ़ रहा होता है. तो उस डाइवर्जिंग एरिया की वजह से या इंक्रीमेंट इन एरिया की वजह से प्रेशर राइज होता है और वेलोसिटी कम हो जाती है. इस तरीके से काइनेटिक एनर्जी इज गेटिंग कन्वर्टेड इनटू प्रेशर राइज इन केस ऑफ सेंट्रीफ्यूगल फ्लो कंप्रेसर. आफ्टर दैट हाई प्रेशर एयर विल अलाउड टू कलेक्ट इन द कलेक्टिव और वॉल्यूट सेक्शन. फ्रॉम देयर इट विल सप्लाई इन टू द कंबशन चैम्बर सेक्शन. तो ये तो रहा सेंट्रीफ्यूगल फ्लो कंप्रेसर का वर्क कि कैसे ये काम करता है. अभी यहाँ पे बिकॉज ये इंपेलर जो है बहुत हाई स्पीड पर रोटेट होता है, इससे ये काइनेटिक एनर्जी बढ़ाता है. अब आगे की बात करते हैं यूज कहाँ. अब जैसे गैस टर्बाइन इंजन में सेंट्रीफ्यूगल फ्लो कंप्रेसर यूज हुआ, तो वहाँ पे सेंट्रीफ्यूगल फ्लो कंप्रेसर कैसे काम करेगा. जैसी एयर हमारे इनलेट के थ्रू अंदर आती है वहाँ पे भी सेंट्रीफ्यूगल फ्लो कंप्रेसर रहेगा. एयर स्ट्राइक करेगी इसके हब पे, हब से सीधे टिप पे जाएगी बिकॉज इंपेलर इसका हाई आरपीएम पर रोटेट करता है. हाई रोटेशन ऑफ इंपेलर इंपार्ट काइनेटिक एनर्जी टू द एयर एंड दैट इंक्रीमेंट इन काइनेटिक एनर्जी विल ट्रांसफर टू द डिफ्यूजर सेक्शन वेयर काइनेटिक एनर्जी इज गेटिंग कन्वर्टेड इनटू प्रेशराइज एंड दैट प्रेशराइज एयर थ्रू द वॉल्यूट सेक्शन एंटर इनटू द कंबशन चैम्बर सेक्शन. And in combustion chamber section, fuel is mixed and burned with the igniter. After that combustion product is allowed to discharge over the turbine. Then turbine produces some work output. That work output is used to drive the compressor. And again, because the RPM of the compressor will increase, due to which more air will enter into the engine and hence will get pressurized a lot. This is how centrifugal flow compressor works, and you can see the single stage centrifugal flow compressor is in front of you.
have a centrifugal flow compressor, and because of this centrifugal flow compressor you will have more drag because of the larger frontal area. This is one of the disadvantage of centrifugal flow compressor. अब बात करते हैं इसकी एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस की. पहले एडवांटेजेस के ऊपर देखते हैं. पहला एडवांटेजेस का ये है कि इसका सिंगल स्टेज हाई प्रेशर रेशो देता है कंपैरेटिव टू एक्सियल फ्लो कंप्रेसर. अगर मैं मल्टी स्टेज सीएफसी की बात करूं, मल्टी स्टेज सेंट्रीफ्यूगल फ्लो कंप्रेसर की बात करूं, तो मैक्सिमम टू मैक्सिमम में 2 से 3 स्टेजेस जाते हैं. उसके बावजूद भी यू वोंट गेट इनफ प्रेशराइज कंपैरेटिव टू एक्सियल कंप्रेसर, क्योंकि मल्टी स्टेजिंग में अगर बात करें तो एक्सियल फ्लो कंप्रेसर इज बेटर देन सेंट्रीफ्यूगल फ्लो कंप्रेसर. लेकिन अगर सिंगल स्टेज सेंट्रीफ्यूगल फ्लो कंप्रेसर की बात करें और सिंगल स्टेज एएफसी यानी कि एक्सियल फ्लो कंप्रेसर की बात करें, तो सिंगल स्टेजिंग सेंट्रीफ्यूगल फ्लो कंप्रेसर में बेहतर है, क्योंकि प्रेशर रेशियो आपको 4:1 से 5:1 तक दे सकता है. लेकिन सिंगल स्टेज एक्सियल फ्लो कंप्रेसर आपको 2:1 से 3:1 तक राइजेस देता है. इसका अदर एडवांटेज ये है, इट इज ऑफ लाइट वेट, इसका वेट कम रहता है और सिंपल टू मैन्युफैक्चर एंड कपल्ड विद लो कॉस्ट. देन इट विल हैव लो स्टार्टिंग पावर रिक्वायरमेंट. इट इज आल्सो अ बिग एडवांटेज ऑफ सेंट्रीफ्यूगल फ्लो कंप्रेसर. देन इट विल हैव गुड एफिशिएंसी ओवर द वाइड रेंज ऑफ मास फ्लो रेट एट अ पर्टिकुलर रोटेशनल स्पीड. मींस एफिशिएंसी भी इंप्रूव रहती है इसके साथ. देन इट इज सुटेबल फॉर सुपर चार्जिंग ऑफ आईसी इंजन एंड ऑल्सो इट कैन वर्क वेल इन कॉन्टेमिनेटेड एटमोसफेयर कंपेरेटिव टू एएफसी. अब बात करते हैं इसकी डिसएडवांटेज की. डिसएडवांटेज क्या है हमारे सेंट्रीफ्यूगल फ्लो कंप्रेसर की? पहली ये कि इसका फ्रंटल एरिया ज्यादा बड़ा है, ऑब्वियसली ड्रैग विल बी हायर. देन दूसरा डिसएडवांटेज ये कह सकते हैं सिर्फ मैक्सिमम 2 से 3 स्टेजेस पॉसिबल है प्रैक्टिकली, कॉज ऑफ एनर्जी लॉसेस बिटवीन द स्टेजेस के बीच में एनर्जी लॉसेस होंगे इसलिए. एंड इट विल हैव लो पीक एफिशिएंसी एंड वॉल्यूम फ्लो रेट इज ऑल्सो स्मॉल इन केस ऑफ सेंट्रीफ्यूगल फ्लो कंप्रेसर. अब हम बात करते हैं अगर हमारा सेंट्रीफ्यूगल फ्लो कंप्रेसर हमने यूज किया टर्बोजेट इंजन के साथ, तो क्या होगा? इसका थ्रस्ट पर यूनिट वेट ज्यादा होगा. थ्रस्ट एज पर कंपनसेटिंग इन टर्म्स ऑफ वेट. सो बट आप अगर एक्सियल फ्लो की बात करें तो एक्सियल फ्लो में आपका थ्रस्ट पर यूनिट डाया ज्यादा होता है. थ्रस्ट पर यूनिट डायमीटर इज मोर, मतलब आपको डायमीटर के कंपैरिजन में थ्रस्ट ज्यादा मिलता है. क्योंकि मैंने बताया सेंट्रीफ्यूगल फ्लो कंप्रेसर के केस में आपका फ्रंटल एरिया बड़ा रहता है तो ड्रैग ज्यादा प्रोड्यूस होता है, वेयर एज आपके एक्सियल फ्लो कंप्रेसर में एरिया फ्रंटल एरिया छोटा रहता है तो आपको ड्रैग कम मिलता है. दिस मच फॉर सेंट्रीफ्यूगल फ्लो कंप्रेसर. आई होप यू गाइस विल हैव सम यूजफुल इंफॉर्मेशन इन दिस वीडियो. इफ यू फील दैट यू आर गेटिंग updated and nice information and useful information in this video, so please do like and comment on this video, and in my upcoming or next video I'll try to involve some other points including axial flow compressor. So thank you and bye.